Oh yeah, see what I brought today. It's skin craft product. बहुत हाइप हो रहा था मार्केट में. लेट्स सी क्या क्या है इसके अंदर. ओह एड गॉट वाओ दिस इज़ सो क्यूट. दिस इज़ सो क्यूट बैग. सी इसके अंदर क्या क्या है. um, मैंने इसको कस्टमाइज़ किया था एंड इसके अंदर होप यू कैन सी. आई डोंट नो दिख रहा है कि नहीं दिख रहा. दिस इज़ अ बैरियर रिपेयर लोशन मॉइस्चराइज़र है ये. इसके अंदर एक फेस वॉश है. दिस काइंड ऑफ फेस वॉश. ओके. ऑयल कंट्रोल. बहुत ऑयली स्किन है मेरा तो इसके लिए ऑयल वाला मैंने लिया था. ऑयल कंट्रोल वाला. एंड इसके अंदर है एक डीप पिगमेंटेशन सीरम. अब इसका रिव्यू जो भी होता है आई शेयर विथ यू आफ्टर 1 मंथ. ये 1 मंथ का पैकेज है. लेट्स सी ये रहे 1 महीने तक. और यू कैन सी लीफलेट है क्या क्या है इसके अंदर लिखा हो. आई शेयर एवरीथिंग विथ यू लेटर ऑन. लेट्स सी कैसे काम करता है. जिस हिसाब से काम करता है नहीं करता है. आई शेयर ऑनेस्ट रिव्यू रिगार्डिंग दिस स्किन क्राफ्ट प्रोडक्ट जो यूट्यूब पे इतना हाई हो रहा है. लेट्स सी देखते हैं. आई ब्रॉट दिस फॉर 999. बॉक्स काफ़ी क्यूट है यार. बाद में बाकी का डिटेल्स आई शेयर विथ यू. एक बार मैं यूज़ करना स्टार्ट कर देती हूँ. टिल दैट टाइम बाय. 1 महीने के बाद मैं इसका रिव्यू शेयर करूँगी आप लोगों के साथ.